दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल इस वक्त बेंगलुरु के जिंदल नेचर केयर इंस्टीट्यूट में कुछ इस तरह से इलाज करवा रहे हैं। खांसी से परेशान केजरीवाल को पीएम मोदी ने यहां आने की सलाह दी थी। अरविंद केजरीवाल ही नहीं बल्कि 7 समंदर पार से लोग जिंदल केयर सेंटर में आते हैं। ऐसा क्या खास है यहां पर, ये जानने के लिए इंडिया न्यूज आज आपको इस इंस्टीट्यूट के अंदर ले जाएगा। आपको छोटे से छोटा दर्द हो या बड़े से बड़ी बीमारी, आपके लिए ये शो देखना बेहद अहम है। आपको दिखाएंगे कि कैसे अरविंद केजरीवाल यहां इस वक्त इलाज करवा रहे हैं। आखिर बेंगलुरु में ऐसा क्या है कि केजरीवाल वहां जाते ही भले चंगे हो जाते हैं? ऐसा योग तो दिल्ली में भी कर सकते हैं, कुछ नहीं तो बाबा रामदेव के शिविर में जाकर योग कर सकते हैं। लेकिन केजरीवाल आखिर बेंगलुरु के इस जिंदल नेचर केयर इंस्टीट्यूट में ही क्यों जाते हैं? न कोई गोली, न कोई टेबलेट, न इंजेक्शन, न ही ऑपरेशन थिएटर, फिर भी केजरीवाल का यहाँ होता है इलाज। इस बार तो केजरीवाल की पत्नी भी उनके साथ अपना इलाज करवा रही है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल योगा सेंटर में जिंदल नेचर क्योर में पहुंचे हैं और वो भी उसी तरीके की यौगिक क्रियाएं कर रहे हैं जो दूसरे लोग यहाँ पे कर रहे हैं। डायबिटीज और खांसी की शिकायत है उन्हें और इसी वजह से उन्हें जल नीति, साथ ही वमन धोती जो है वो क्रियाएं ज्यादातर उन्हें कराई जाती हैं। जो योगा इंस्ट्रक्टर हैं उन्होंने बताया अभी भी उनको जो योगा इंस्ट्रक्टर है वो उनको वमन धोती क्रिया जो है वो करा रहे हैं, जिसमें 6 गिलास पानी पीने के बाद आपके जो आंतरिक विकार है उसे निकाला जाता है। साथ ही जल नीति भी केजरीवाल ने किया अभी और उसके बाद जो आगे की क्रियाएं हैं, मेडिटेशन है वो भी यहाँ पे करेंगे। हास्य क्रिया जो है वो भी यहाँ पे किया जाएगा। तो केजरीवाल अभी फिलहाल जल नीति वमन धोती करने के बाद वहां जाएंगे और वो क्रियाएं भी करेंगे। दुनिया के अनोखे इंस्टीट्यूट के अंदर की तस्वीर दिखाएंगे और बताएंगे कि यहाँ क्या क्या होता है, कैसे होता है, क्या है खास। उससे पहले देखिए योग सेंटर में अरविंद केजरीवाल वामन धोती क्रिया कर रहे हैं। उन्होंने गले में रबड़ नुमा चीज डाली है, वो बीच बीच में पानी भी पी रहे हैं। उनकी पत्नी भी इस क्रिया को कर रही है। इस योग क्रिया के तहत मरीज को 4 से 6 गिलास गर्म पानी पीना होता है। अरविंद केजरीवाल का इलाज कर रहे योग गुरु राजीव राजेश ने बताया कि किस तरह ये क्रिया केजरीवाल के लिए मददगार है। क्या क्या क्रिया आपने कराई? देखा कि वो कुछ कपड़ा भी खा रहे थे, वो कौन सी क्रिया थी और उनसे उनको क्या फायदा है? हाँ, उसे वस्त्र धोती कहते हैं। वस्त्र धोती के अभ्यास में आप एक कपड़ा होता है 16 फीट लॉन्ग होता है और 2 इंच उसका विड्थ होता है। इसको आप धीरे धीरे करके निकलते हैं। तो ये कपड़ा तो पेट में जाता है, पेट की तो सफाई होती ही है। साथ साथ क्या करता है कि ये रिफ्लेक्स को क्रिएट करता है जो कि चेस्ट से जो है बलगम को लूजन करने में मदद करता है। तो कॉफ की तकलीफ में बड़ा ही उपयोगी अभ्यास है। अब अरविंद केजरीवाल जल नीति क्रिया कर रहे हैं। इस क्रिया के भी अपने फायदे हैं। जल नीति के माध्यम से हम नाक गले संबंधी रोग की समस्या से बच सकते हैं। माइग्रेन की तकलीफ में, साइनोसाइटिस की तकलीफ में यह काफी उपयोगी होता है। घृत नीति इसको कहते हैं। इसमें नाक में 2 बूंद घी डालते हैं जिससे नेजल पैसेज जो है लुब्रिकेटेड होता है। ये सिर्फ घी नहीं है, ये हर्बल घी है। इसमें कुछ हर्ब्स मिला हुआ है जैसे आलमंड है, कार्डमम है, जावित्री है, जायफल है, काली मिर्च है, लवंग है। तो ये क्या करता है कि टिश्यू में पेनिट्रेट करके म्यूकस को निकालता है और नाक को साफ करता है। साथ साथ ये नेजल पैसेज को भी क्लीन करता है। एक दो नहीं बल्कि कई तरीके से अरविंद केजरीवाल और उनकी पत्नी का इलाज हो रहा है। सिर्फ अरविंद केजरीवाल ही नहीं, पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी, HD देवगौड़ा, येदियुरप्पा समेत कई VVIP लोग यहाँ इलाज करवाने आते रहे हैं। इस सेंटर की खास बात यह है कि यहाँ 25 से ज्यादा बीमारियों का इलाज होता है। 50 से ज्यादा इलाज के तरीके हैं, लेकिन खास बात यह है कि जिंदल नेचर केयर इंस्टीट्यूट में बिना दवाई इंजेक्शन के इलाज होता है, बिल्कुल प्राकृतिक तरीके से। इंस्टीट्यूट में इलाज करने के 3 तरीके हैं। पहला नेचुरोपैथी, दूसरा योग और तीसरा डाइट थेरेपी। ये सेंटर अपने आप में बेहद अनोखा और शानदार है। झील के किनारे बसा ये सेंटर किसी 5 स्टार होटल की तरह है, जहाँ जिम से लेकर स्वीट तक की सुविधा है। इस जगह पर हम खड़े हैं, लेक भी करते हैं और यहाँ पे एक मनमोहक होता है कि जिम से यहाँ पे उनको इंस्ट्रक्शन है कि यहाँ कुछ वक्त है जो किसी कमांड ट्रेनिंग से कम नहीं है। आपको सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर का बताया खाना ही खाना होगा। इससे अलग
खाना आपको नहीं मिल सकता। यहाँ आने वाले हर मरीज को शुरू के 3 दिन उपवास रखना पड़ता है। इसके बाद इलाज शुरू होता है। माना जाता है कि ये उपवास रामबाण इलाज है। इंस्टीट्यूट में इलाज करवाने के लिए जो मरीज आते हैं उनमें से ज्यादातर अस्थमा, हाइपरटेंशन, माइग्रेन, हाई ब्लड प्रेशर जैसी बीमारियों की जकड़ में होते हैं। अब आपको एक एक कर बताते हैं कि यहाँ इस सेंटर में इलाज के क्या तरीके हैं। जिंदल केयर इंस्टीट्यूट में इलाज के 3 तरीके हैं। पहला तरीका नेचुरोपैथी, दूसरा तरीका योग और तीसरा तरीका डाइट थेरेपी। सबसे पहले बात नेचुरोपैथी। नेचुरोपैथी में प्रकृति के 5 तत्वों जल, वायु, अग्नि, पृथ्वी, आकाश के जरिए इलाज होता है। नेचुरोपैथी के तहत तरह तरह की मसाज करवाई जाती है। मिट्टी के जरिए, कीचड़ के जरिए लोगों का इलाज किया जाता है। और मेरे पीछे जो शख्स बैठे हैं उनको देख सकते हैं, इनको मड बाथ कराया गया है। तो आखिर ये कौन सी मिट्टी है और इससे फायदे क्या होते हैं? प्रसाद साहब हैं यहाँ पे, उनसे हम जानते हैं। सर, ये कौन सी मिट्टी लगाई गई है? ये जो है ब्लैक क्ले मड, जो चिकनाई मिट्टी होता है ना, उसको देते हैं। और टेम्परेचर रहेगा 10 से 12 डिग्री का मिट्टी रहेगा। इसको क्या करते हैं हम लोग, पानी में रख देते हैं। कम से कम 48 घंटा पानी में रहेगा। बाद में उसको अच्छी तरह पेस्ट बना के पूरा बॉडी को लेपन करते हैं। उससे क्या फायदे होते हैं सर? हाई ब्लड प्रेशर के लिए, जो भी स्किन का एलर्जी हो, इस तरह चीज, इवन ओबेसिटी केसेस के लिए, प्रॉपर वे ब्लड सर्कुलेशन के लिए आपको बहुत मदद करता है। और इस तरीके से मिट्टी लगा के कोई भी शख्स कितनी देर तक आप उसको बिठा के कम रखें? से कम 45 मिनट तक बैठना पड़ता है। अगर धूप बहुत तेज है तो आधा घंटा ही काफी है। अगर इसके इस तरह धूप में तो 45 मिनट लेना अच्छा रहेगा। मिट्टी तो सूख जाती होगी, तो बहुत कड़ा हो जाती है। पूरा सूखने के बाद उन लोगों से ठंडे पानी से नहाना पड़ता है और नहा के मिट्टी निकालेंगे। बाद में आप देख सकते हैं कितना मुलायम ये वगैरह रहता है। अंडर वाटर मसाज, तो अंदर जाएंगे, देखेंगे किस तरीके से अंडर वाटर मसाज जो है वो किया जाता है। पहले प्रसाद सर मिल गए, उनसे पूछ लेते हैं। सर, ये अंडर वाटर मसाज का क्या कॉन्सेप्ट है? स्पेशली पानी के अंदर जो है मालिश दिया जाता है। जेट का प्रेशर रहेगा, जितना भी अपना बॉडी के अंदर डेड नर्व्स वगैरह रहता है उसको थोड़ा एक्टिवेट करने के लिए और प्रॉपर ब्लड सर्कुलेशन के लिए, इवन फॉर द मस्कुलर पेन के लिए ये बढ़िया ट्रीटमेंट है। सब पानी के अंदर पानी से मालिश। तो ये पानी का गर्म पानी रहता है, गर्म रहता है तो कितना गर्म रहता है? एक गर्म रहते हैं, बॉडी का टेम्परेचर 32 to 34 डिग्री तक रहता है, नॉर्मल टेम्परेचर। इससे पहले 1-2 ग्लास पानी पिला के एक ट्रीटमेंट शुरू करते हैं। ठंडा पानी पिला के ट्रीटमेंट शुरू करते हैं। कितनी देर तक रहना पड़ता है? पूरा 20 मिनट का ट्रीटमेंट होता है। पैर से लेके सिर तक पूरा बॉडी को पहले फ्रंट में देंगे, बाद में पीछे करा के स्पेशली पीठ पर और कमर पर, इस पूरा पर मालिश दिया जाता है। शरीर के हर एक अंग को रक्तचाप अच्छी तरह से रक्त प्रसरण होता है। इसको हम यूज करते हैं लोगों की वेट को कम कराने के लिए, ओवर वेट में, एंड डायबिटीज, हाई ब्लड प्रेशर एंड जॉइंट पेन्स लाइक बैक पेन, ऑल these diseases we use oil massages and also इस्तेमाल करते हैं। लावा स्टोन यूज करते हैं। कहाँ पे है उसको जरा दिखाएंगे किस तरीके से इस्तेमाल होता है। लावा स्टोन जो है और उसको गर्म करके और उससे मसाज किया जाता है। देखिए स्टोन जो है उसे गर्म किया गया है और उसको जो है वो उसी से मसाज जो है वो किया जाएगा। कितना गर्म किया जाता है? कितना ऊपर जाता है? इससे क्या ब्लड सर्कुलेशन जो है अच्छा होता है और जॉइंट पेन के लिए, आर्थराइटिस प्रॉब्लम के लिए। तो कितनी देर का मसाज होता है? 1 घंटे का मसाज। इलाज का दूसरा तरीका तरह तरह की योग क्रियाएं हैं, जिसे अरविंद केजरीवाल भी कर रहे हैं। इसके तहत वामन धौती क्रिया, नेति क्रिया, रबर नेति क्रिया, स्टीम इनहेलेशन क्रिया है। विभिन्न प्रकार की क्रियाओं को करवाते हैं, जैसे धोती की क्रिया करवाते हैं। धोती जो है वो क्लीनिंग टेक्निक से सफाई का एक तरीका है। इसमें हम पेट के आंतरिक अंगों की सफाई करते हैं। नेति की क्रिया करवाते हैं, जिसमें हम नासिका मार्ग की सफाई करवाते हैं। स्टीम इनहेलेशन है। स्टीम इनहेलेशन उन लोगों को दिया जाता है जिन लोगों को सर्दी जुकाम की समस्या हो। लघु शंका प्रक्षालन योग की क्रिया है एक। क्या है ये क्रिया, कैसे की जाती है और क्या फायदे हैं? राजीव जी, इस क्रिया के बारे में बताइए, किस तरीके से क्रिया की जाती है और फायदे क्या हैं? यह है लघु संघ प्रक्षालन। लघु संघ प्रक्षालन में हम नमकीन पानी पीते हैं। 6 गिलास पानी पीते हैं। 2 गिलास पहले पीते हैं, उसके बाद 5 तरह का आसन होता है, अभ्यास होता है, इसको करते हैं। फिर इसको 2 बार और रिपीट करते हैं। इस तरह 6 गिलास पानी पीने के बाद पानी जो है वो नीचे की तरफ आता है
और ये पूरे पेट को साफ कर देता है। आगे आपको बताएंगे डाइट थेरेपी क्या है, कैसे खाने के जरिए लोगों को ठीक किया जाता है। राजेश कुमार, बेंगलुरु, इंडिया न्यूज। एक छोटे से ब्रेक के लिए यहाँ पर रुक रहे हैं और ब्रेक के उस पार बताएंगे कि आप अपना इलाज कैसे यहाँ पर करा सकते हैं। तुरंत हाजिर होते हैं। दूसरा आपका सबसे फेमस डायलॉग आज के कथानक पे बिल्कुल सेट बैठता है, वो है अनुपम खेर का वीजा रिजेक्ट होना। वो है ना, एक कागज पर मोहर नहीं लगेगी तो तारा क्या पाकिस्तान नहीं जाएगा। उसके बारे में मुझे कुछ पता नहीं। बड़ी होगी और यम्मी भी। पहले से ज्यादा बड़ी और डबल लेयर्ड भी। आपकी फेवरेट एल्पेनलीबे बन गई है एल्पेनलीबे गोल्ड। बनाई हीरो जनाब। टूफिया अंडरवियर बनियान, परफेक्ट फिट, इंस्टेंट हेयर। उठना सूरज से पहले बातें हवा से, तू खुल के खेल, तू खुल के खेल, तू खुल के खेल। जिंदगी जीले, पल पल का मजा ले, तू खुल के खेल, तू खुल के खेल, तू खुल के खेल। उल्टा सीधा मन का खाना, रख तन का। पोल्यूशन और दिन रात की भागदौड़ में अच्छी सेहत का कॉन्फिडेंस देता है एमने का न्यूट्रीलाइट प्रोटीन डेली और ओमेगा। जिंदल नेचर केयर सेंटर में दाखिले का तरीका भी बेहद पारदर्शी है। अगर आपको यहाँ पर इलाज करवाना है तो ऑनलाइन फॉर्म भरना होगा। इलाज का सेशन करीब 10 दिनों तक का चलता है। यहाँ पर इलाज भी ज्यादा महंगा नहीं है। प्रकृति की गोद में बसा ये सेंटर हिंदुस्तान की चिकित्सा पद्धति का अहम हिस्सा अब बन चुका है। कहते हैं कि जो आप खाते हैं वही आप बनते हैं। ठीक इसी तर्ज पर यहाँ खाने के जरिए आपकी सेहत सुधारी जाती है। डाइट सेंटर में जब भी कोई मरीज यहाँ आता है तो उसे क्या खाना है और कितना खाना है, ये सब उसे डॉक्टर प्रिस्क्राइब करता है और उनको एक कार्ड में ये लिख के दिया जाता है। 2 पेशेंट इस वक्त हमारे साथ हैं। ये कार्ड दिखाइएगा सर। इस तरीके का कार्ड जो होता है, आपके हाथ में भी अगर कार्ड होगा तो इस तरीके के कार्ड जो है वो उनको दिए जाते हैं और यही कार्ड लेके ये डाइट सेंटर में आते हैं और जो डाइटिशियंस रहती हैं वो ये कार्ड देखती हैं और इस पर जो लिखा रहता है कि आखिर उन्हें खाना क्या है, उसके बाद ही उन्हें खाना दिया जाता है। ऐसा नहीं है कि आप यहाँ जब मर्जी हो आकर खा सकते हैं, खाने का वक्त भी तय है। 10:45 a.m. to 12:15 a.m. 12:15 noon is the lunch time and dinner time is 5:45 to 7:15. इसके अंदर खाना जरूरी है इनको, क्योंकि वो टाइमिंग में डाइजेशन ज्यादा अच्छा रहता है। ये आते हैं पहले सुबह हम लोग क्रिया कराते हैं, फिर उसके बाद में जूस देते हैं, फिर 8:45 को जूस होता है, फिर थेरेपीज होते हैं, फिर लंच हो जाता है, फिर 2 o'clock जूस होता है। सो एवरी 2 hours देयर इज अ जूस। इलाज के 3 तरीकों के अलावा एक्यूपंक्चर और फिजियोथेरेपी के जरिए भी मरीजों का इलाज किया जाता है। यहाँ हर्बल सेंटर भी है जहाँ 100 से ज्यादा औषधियाँ तैयार की जाती हैं। जिंदल नेचर क्योर के हर्बल गार्डन में इस वक्त हम पहुंच चुके हैं और यहीं सारे हर्ब जो है वो उगाए जाते हैं और उनका उन्हीं के जरिए जो लोगों को डिटॉक्सिफाई किया जाता है, उनकी जो परेशानियां होती हैं उनको दूर किया जाता है। डॉक्टर विनय राज हैं जो इस हर्ब गार्डन की देखरेख करते हैं और सारे जितने हर्ब्स हैं उसके बारे में उनसे हम जानेंगे। कितने हर्ब्स हैं विनय जी यहाँ पे? सर हियर अराउंड वी हैव 120 हर्ब्स, 120 डिफरेंट स्पीशीज ऑफ हर्ब्स। जिंदल केयर सेंटर का दावा है कि यहाँ गरीब लोगों को मुफ्त इलाज किया जाता है। रहने के लिए सिंगल रूम से लेकर सुपर डिलक्स रूम है। अरविंद केजरीवाल लग्जरी स्वीट में रहते हैं जिसे नेस्ट कहा जाता है। इसमें 2 कमरे, 1 हॉल और 1 चिकित्सा कक्ष है। पिछली बार अरविंद केजरीवाल के इलाज पर 30,000 रुपए का खर्च आया था। सेंटर में 1 दिन रहने का खर्च 800 रुपए से लेकर 11,000 रुपए तक है। इलाज का सेशन 10 दिन का होता है जिसका खर्चा 10 से 15,000 रुपए है। मुझे ये हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम और थोड़ा नी प्रॉब्लम और थोड़ा वेट, पेट में जैसे वेट वगैरह है, इन सब की प्रॉब्लम थी। तो यहाँ आके बड़ा अच्छा महसूस हो रहा है। करीब 3 किलो वजन कम हो गया है। मैं यहाँ पे पहली बार 1991 से आया था। आई हैड डाइजेशन प्रॉब्लम्स, तो आफ्टर दैट आई बीन फीलिंग बेटर। तो यहाँ पे आने के बाद देखा
के यानी न सिर्फ डाइजेशन में फर्क आया पर जनरली एनर्जी लेवल्स भी बेटर बढ़ी है। जिंदल नेचर केयर इंस्टीट्यूट 100 एकड़ में फैला है। ये एक चैरिटेबल हॉस्पिटल है। साल 1978 में डॉक्टर सीताराम जिंदल ने इसकी नींव रखी थी। राजेश कुमार, बेंगलुरु, इंडिया न्यूज। हमारी इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही।